कालू, हमारा बेटा जवान हो गया है, अब उसकी शादी करा देनी चाहिए। हाँ हाँ, मैं भी यही सोचता हूँ। कोई अच्छी सी कवि देखकर जग्गू की शादी करा देते हैं। मैं पहले ही बोल देती हूँ, हम कोई गांव की गवार बहू नहीं लाएंगे, बल्कि शहर की अंग्रेजी बोलने वाली कवि को अपने घर की बहू बनाएंगे। ठीक है, मैं कौन सा मना कर रहा हूँ, मगर शहर से रिश्ता कराएगा कौन? मेरी सहेली दिल्ली के जंगल में रहती है, मैं उससे बात करके देखूंगी। ऐसे गौरी कवि अगले दिन अपनी शहर वाली सहेली के घर जाती है। सहेली, मेरा बेटा जग्गू अब शादी के लायक हो गया है, उसके लिए कोई शहरी कवि देख रही हूँ जो सुंदर हो, दहेज भी भर भर के लाए और गिट पिट करके इंग्लिश बोले। गौरी, ऐसी तो कोई कवि नहीं है मेरी नजर में, मगर एक चिड़िया का परिवार है जो अमीर है, पढ़ा लिखा है। सहेली, चुप हो जाओ, भला एक चिड़िया मेरे कौवे बेटे से शादी क्यों करेगी? हमारा चिड़ियाओं से क्या लेना देना? गौरी, यहाँ के पक्षी तो यूं ही शादी कर लेते हैं। कल ही मेरे पड़ोस की चिड़िया ने एक कौवे से शादी की है। शहर वालों के लिए ये बात कोई मायने नहीं रखती, बाकी तुम देख लो, दहेज भर भर के देंगे। ठीक है, मैं 2-3 दिन में तुझे बताती हूँ। वैसे हमारे खानदान में ये रीत तो नहीं है। ऐसे बातें करके गौरी अपने गांव के जंगल लौट आती है और अपने बेटे और पति से शहरी चिड़िया का जिक्र करती है। नहीं, ये गलत है, हमारे बेटे की शादी कवि से ही होगी। पापा, मुझे शहरी वाली चिड़िया से शादी करनी है, आखिर इसमें बुराई ही क्या है? देखा कालू, हमारा जग्गू बेटा भी राजी है। अब तो मैं उसी चिड़िया से शादी करवाऊंगी और सबको जलाऊंगी। ऐसी बहू पहले कभी किसी ने नहीं देखी होगी। जग्गू का रिश्ता उस शहरी चिड़िया से पक्का कर देती है। रानो चिड़िया का भी एक बेटा था जो अब कमाने लगा था। एक दिन वो नदी किनारे बैठी अपने जानने वालों से कहती है, मिठू तोते, कबूतर भैया, मैं अपने कोको की शादी करा देना चाहती हूँ। रानो बहन, लड़की कैसी चाहिए? कोई सीधी सादी सी घर चलाने वाली लड़की हो, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, बस मेरा और मेरे बेटे का ख्याल रखे, घर को जोड़े रखे। चिड़िया बहन, मेरे गांव में एक चिड़िया बहुत गरीब है, मगर लड़की पक्षी बहुत सुशील है। हाँ तोते भाई, मुझे कोई अमीर नहीं चाहिए, बस मेरे बेटे का साथ निभाए, आप बात बढ़ाएं। ऐसे बहुत जल्द कोको का रिश्ता भी एक गांव की चिड़िया से हो जाता है। अरे वाह, हम दोनों की शादी साथ साथ होगी। मेरी पत्नी तो शहर की है, गोरी चिट्टी और अंग्रेजी बोलने वाली, मुझसे भी ज्यादा पढ़ी लिखी है। कोको, तेरी पत्नी कैसी है? उसका नाम क्या है? जग्गू दोस्त, मेरी पत्नी तो गांव की है, सविता नाम है उसका, और वो 8 पढ़ी है। सविता और गांव की गवार 8 तक पढ़ी है, तुमसे अच्छी तो मेरी पत्नी है। जग्गू के साथ उसके और भी दोस्त हंसते हैं। जग्गू को तो बुरा लगता है, वो घर जाकर अपनी माँ से शिकायत करता है। माँ, मैं कोई जग्गू से भी बुरा हूँ जो आपने मेरा रिश्ता एक गवार से करा दिया? नहीं मेरे बेटे, तुम तो बहुत समझदार हो और मेहनती भी। फिर क्यों मेरी शादी एक गांव वाली से करा रही हो और उस जग्गू की शादी शहर की मॉडर्न लड़की से हो रही है? कक्कू बेटा, मेरी बात शायद अभी आपको समझ न आए, मगर उस शहर की से कहीं ज्यादा अच्छी होगी गांव की सविता। चुपचाप से ये शादी करो, क्योंकि मैं नहीं चाहती मेरे बाद तुम्हें कोई भी परेशानी आए। कुकू खामोश हो जाता है। फिर कुछ दिनों बाद दोनों की शादी हो जाती है। डोली से जैसे ही गौरी की पढ़ी लिखी बहू बाहर आती है तो बातें होने लगती हैं। गौरी बेटी, ये क्या बहू लाई है? माँ, यही तो है जग्गू की बहू, नेकी नाम है इसका, है ना बहुत सुंदर? अरे सुंदर तो बहुत है, मगर ये हमारी बिरादरी की नहीं है, तूने कैसे शादी कर ली? माँ तो ऐसे बोलती है। कालू का मामा तो बहुत गुस्सा करता है। कालू भांजे, ये क्या है? तुमने हमारी कौवे जात में नाक कटा दी, भला एक चिड़िया को ब्याह कर लाए हो। कबूतर दोस्त, ये कौवे तो कम अकल थे, मगर इस चिड़िया के घर वाले भी क्या अंधे थे जो इन्हें कौवे दिखाई नहीं दिए? मिट्टू, शहर वाले पक्षी बिरादरी नहीं देखते, उन्हें हमारा जग्गू बहुत पसंद आ गया तो हमने शादी करा दी। चलो बहू, अब घर के भीतर चलो, बाहर वालों का तो काम है, ये तो बोलते ही रहेंगे। ऐसे बोलते हुए गौरी शहरी बहू को घर के भीतर ले जाती है। वाह टूनी बहन, बहू तो बहुत सीधे घर की लगती है, बहुत अच्छा है। हाँ, यहाँ तो सब अच्छा है, मगर उस गौरी को देखो, शहर की चिड़िया को ब्याह लाई है। गृह प्रवेश पर खूब बवाल हुआ, पता नहीं आगे आगे क्या होगा। मुझे तो वो शहरी चिड़िया कुछ ठीक नहीं लग रही।
जग्गू, यहाँ आपके घर में एसी नहीं है, इतनी गर्मी में मैं कैसे सोऊंगी? निकी जी, एसी तो बहुत महंगा होता है और हम तो पंखे के नीचे सो जाते हैं, एसी नहीं है। नहीं जग्गू, मैं ऐसे गर्मी में नहीं मर सकती, मुझे एसी में सोने की आदत है। कल सुबह सबसे पहले आप एसी लगवाएंगे। जग्गू की चिड़िया बहू ऐसे बोलती है। जग्गू को तो पूरी रात नींद नहीं आती, वो सुबह घर वालों से बात करता है। शहर की बहू है तो एसी भी लगवाना पड़ेगा। फिर उसी दिन जग्गू के कमरे में एसी लगता है। निकी बहू तो पूरे दिन एसी से बाहर नहीं निकलती। बहू बहू, खाना नहीं बनाना क्या? जल्दी उठो। आपने मुझे ये क्या बहू बहू लगा रखा है? मुझे पसंद नहीं। मेरा नाम निक्की है, आप मुझे मेरे नाम से बुलाएं। आप? तू मुझे आप कहती है? मैं तेरी सासू माँ हूँ, मुझे सासू माँ बोल या फिर माँ जी बुला। सासू माँ, माँ जी, माई फुट। मुझे आप कहने में ज्यादा अच्छा लगता है। और हाँ, मैं खाना नहीं बनाऊंगी, आप ही बना ले। गोरी तो वहाँ से चुपचाप चली जाती है और घर के सारे काम करती। काम कर करके उसकी हालत खराब हो गई थी। फिर एक दिन निक्की के कुछ शहरी दोस्त उससे मिलने आते हैं और बहुत सारा महंगा महंगा खाना ऑर्डर से मंगवाते हैं। जग्गू, डिलीवरी बॉय को 4000 रुपए दे दो, हमारा हो गया। इतना कहकर निक्की चिड़िया अपने कमरे में चली जाती है। जग्गू पैसे देता है और जब वो खुद कमरे में जाता तो निक्की चिड़िया लड़के पक्षियों से चिपक कर बैठी थी। जग्गू कौवे को तो ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। निक्की जी, ये क्या हो रहा है? आप अपने दोस्तों से ऐसे चिपक चिपक कर बातें क्यों कर रही हो? थोड़ा दूर हटो। वो सारे दोस्त वहाँ से चले जाते हैं। निक्की चिड़िया तो बहुत गुस्से में थी। जग्गू, आपने मेरे दोस्तों के सामने मेरी बहुत इंसल्ट की है। आज के बाद मैं अपने दोस्तों से बाहर मिला करूँगी। अपनी बहू की ये बात सुनकर गोरी तो माथा पकड़ लेती है। हाय राम, मेरी मत मारी गई थी जो इस शहरी चिड़िया से शादी कराई, लेकिन अब नहीं रहने दूंगी। चल भाग यहाँ से, तूने हमारा जीना दुश्वार कर दिया। मुझसे नौकरों के जैसे काम करवाती है और खुद महारानी जैसे पड़ी रहती है। अब निकल मेरे घर से। मैं ऐसे ही नहीं जाऊंगी, आधी प्रॉपर्टी लेकर जाऊंगी। बोलो, मंजूर है? माँ, तुमने मेरी जिंदगी खराब कर दी, अब मैं क्या करूं? मैं भी इसके साथ रहना नहीं चाहता। मगर रहना तो पड़ेगा ही, वरना करो प्रॉपर्टी मेरे नाम। ऐसे वो तीनों बहुत दुखी होते हैं। तो वहीं चिड़िया की बहू सविता ने घर को बहुत अच्छे से संभाले हुए था। सविता बहू रानो चिड़िया की खूब सेवा करती। माँ, अच्छा किया जो आपने मेरी शादी शहर वाले से नहीं कराई, वरना मैं भी आज जग्गू की तरह रो रहा होता। जग्गू ने मुझे सब कुछ बताया, वो अपनी शादी से जरा भी खुश नहीं है। चलो अच्छा है जो आपको समझ आ गया, लेकिन अब क्या करें? जग्गू बेटे के लिए मुझे भी बहुत बुरा लगता है, लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं? शादी तो उनकी मर्जी से हुई थी तो निभानी भी होगी। ऐसे कुक्कू अपनी शादी से बहुत खुश था, लेकिन वही जग्गू कौवा था जो अपनी शादी से जरा भी खुश नहीं था। तो प्यारे दोस्तों, प्लीज हमारी कहानी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद। माँ जी, घर में लकड़ियाँ खत्म हो गई हैं। टुन्नू जी दाना कमाने के लिए गए हुए हैं। रानो बहू, चल हम दोनों जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाते हैं। रानो अपनी कुदाल उठाती है और वो दोनों लकड़ी लेने सूखे के जंगल चली जाती। वहाँ पहले से ही दो कौवे पति पत्नी लकड़ी काट रहे थे। माँ जी, ये तो हमारे पड़ोसी कौवे हैं। काहे के पड़ोसी? ये बहुत तेज कौवे हैं, मुझे तो फूटी आँख नहीं सुहाते। तो इस पेड़ से लकड़ी काट। ऐसे रानो ने एक दो ही लकड़ी काटी थी कि तभी वहाँ कालू गोरी आ जाते हैं। ठहरो ठहरो चिड़िया, तुम इस पेड़ की लकड़ी नहीं काट सकती हो, क्योंकि यहाँ पहले हम आए थे। हाँ, हमारे जाने के बाद तुम लकड़ी काटना। क्यों रे कालू, ये जंगल क्या तेरा बाप लगा कर भूल गया था? बड़ी लोमड़ी मरने को तैयार है, ज्यादा चिंची करी तो परलोक पहुँचा दूंगी। अब चुप करके बैठो। बड़ी सास कौवों से डर जाती है। वो चुपचाप एक ही पेड़ की छांव में इंतजार करती। काफी समय बीत गया था, लेकिन कौवे लकड़ी काटे ही जा रहे थे। चल बहू, हम कहीं और जाकर लकड़ी काटेंगे। मुझे नहीं लगता ये कहीं जाएंगे। माँ जी, ये तो बहुत बुरे कौवे हैं, तभी आप इनसे कोई रिश्ता नहीं रखती हो। हाँ, और नहीं तो क्या, मेरे सफेद बाल यूं ही आगे हैं, तजुर्बा है मुझे। ऐसे वो दोनों वहाँ से चली जाती हैं। उनको जाते देख कौवे तो हंसते रह जाते। चली गई गोरी, अब हम भी घर चलते हैं।
हाँ कालू चलो, बहुत लकड़ी काट ली, मेरे तो पंख दुख गए। फिर लकड़ी सर पे रख के कालू गौरी अपने घर आ जाते हैं। आज उनकी लकड़ी बहुत ज्यादा थी। गौरी अंधेरा हो रहा है, बाकी की लकड़ी हम कल सुबह ले आएंगे। ना कालू, बड़ी मेहनत से काटी है, कोई और पक्षी ले गया तो हमें अभी जाना चाहिए। मम्मा पापा जल्दी घर आना, मुझे अकेले अंधेरे में डर लगता है। ठीक है मेरे बेटे, हम भागे भागे जाएंगे और भागे भागे आएंगे, तुम डरना नहीं मेरा शेर बेटा। ऐसे कालू गौरी